दोस्तों, आप लोगों ने मक्का मदीना का नाम तो जरूर सुना ही होगा, लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि मक्का के ऊपर से कोई भी जहाज नहीं उड़ता है। लेकिन ऐसा क्यों? अगर नहीं जानते हैं तो चलिए आपको मैं बताता हूँ। दरअसल दोस्तों, कुछ लोगों को यह मानना है कि वहाँ का गुरुत्वाकर्षण बल अन्य जगहों के मुकाबले कुछ ज़्यादा है। अगर जब भी कोई जहाज उसके ऊपर से गुजरता है तो उसमें कुछ गड़बड़ी आने लगती है, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल मक्का में कोई एयरपोर्ट है ही नहीं, तो वहाँ जहाज उड़ने का सवाल ही नहीं उठता है। और सरकार ने भी उस जगह को नो फ्लाई जोन में रखा है, इसलिए वहाँ जहाज नहीं उड़ते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और ऐसी अमेजिंग वीडियो को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने। मिलते हैं अगली वीडियो पे।